तो दोस्तों फिर से स्वागत है आपका टेक्निकल भागवत चैनल में। तो आज हम देखने वाले हैं Y12, Y15, Y17 हैंडसेट की डिस्प्ले डिसअसेंबली तो कैसे होती है। चलो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, जो कि मैं जो नए मोबाइल की डिसअसेंबली लेके आऊँगा आपके पास पहले पहुँच जाएंगे। सो चलो स्टार्ट करते हैं। पहले हम निकालना है इसका सिम ट्रे निकाल दिया है मैंने। पहले निकालेंगे हम इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर। पहले हम निकालेंगे इसका बैटरी कनेक्टर, फिर निकालेंगे हम इसका पावर की ऑन ऑफ की, फिर डिस्प्ले की स्ट्रिप, फिर निकालेंगे हम इसका एन बोर्ड का कनेक्टर, फिर मदरबोर्ड के जो स्क्रू है यहाँ पर एक है, यहाँ पर एक है, ये वाला और ये वाला निकालेंगे। बाद में निकालेंगे हम इसकी बैटरी। फिर निकालेंगे इसका एफएम बोर्ड। मदरबोर्ड निकाल दिए, ये चार्जिंग कनेक्टर। ये हो गए हमारे Y15 हैंडसेट की डिस्प्ले डिसअसेंबली। चलो असेंबल करते हैं अभी इसका डिस्प्ले हम। ये जो रिसीवर है, रिसीवर की जो नॉब्स है निचले वाली साइड में होना चाहिए, पीले पीले वाली। फिर पहले बिठाएंगे मदरबोर्ड, मदरबोर्ड की जो स्क्रू है पहले लगा के लेंगे।
फिर बिठाएंगे इसका एन बोर्ड। ये जो आरएफ कनेक्शन है, ये आरएफ कनेक्शन लगा के लेते समय है ना, आप इसका ये जो है निचले दबा के लेंगे, नॉर्मली आवाज़ आती है वो आनी चाहिए। फिर बिठाएंगे इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर। बाद में बिठाएंगे हम इसका स्पीकर। फिर बिठाएंगे बैटरी। लास्ट में बिठाएंगे फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट कंपोनेंट। दोस्तों ये हो गए हमारे हैंडसेट की पूरे असेंबली। चलो इसको स्टार्ट करते हैं हम मोबाइल को। ये हो गया चालो हमारा हैंडसेट। चलो थैंक यू गाइस। तो अगले वीडियो में मिलते हैं।